हेलो गाइस, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे TP-Link TL-WN725N 150 Mbps वायरलेस N नैनो USB एडेप्टर। ये जो वायरलेस एडेप्टर है इसका 3 साल का वारंटी दिया गया है और यहाँ पे देखिए जो कस्टमर केयर सर्विस टोल फ्री नंबर दिया गया है, इसका नंबर है 180020944168 और इसका मेल आईडी भी यहाँ पे दिया गया है। आप इस पर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मेल कर सकते हो। और यहाँ का देखिए ये मेड इन चाइना है। इसका फीचर्स के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। ये विंडोज़ और लिनक्स पे भी सपोर्ट करता है और ये वर्ल्ड का नंबर 1 कंपनी है TP-Link। और ये 150 Mbps वाईफाई स्पीड है, इसका नैनो साइज़ है और USB 2.0 है। इसके पैकेज की कंटेंट क्या क्या है आप देख लीजिए, यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे देखिए पैकेज कंटेंट क्या क्या है। इसका 150 Mbps वाईफाई स्पीड है, नैनो साइज़ है और USB 2.0 है और ये बहुत ही छोटा है। आप ये लैपटॉप पे भी इस्तेमाल कर सकते हो, डेस्कटॉप पे भी इस्तेमाल कर सकते हो। मैं पहले ही बताया था कि ये विंडोज़ और लिनक्स पे भी सपोर्ट करता है, यहाँ पे देख लीजिए। चलिए खोल के देख लेते हैं इसके पैकेट के अंदर क्या क्या कंटेंट है। इसके अंदर एक छोटा सा USB नैनो एडेप्टर है। ये देखिए वायरलेस एडेप्टर, ये बहुत ही छोटा है। इसके अंदर और क्या दिया गया है हम देख लेते हैं। इसके अंदर एक यूज़र गाइड दिया गया है, जो आप ये देखिए यूज़र गाइड, जो आप देख के इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है, कैसे इंस्टॉल करना है। ये फॉर विंडोज़ के लिए है ये यूज़र गाइड। और एक CD कैसेट दिया गया है। इसके अंदर ये वायरलेस USB का ड्राइवर है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर शेयर करना। थैंक यू।